दुनिया की 5 सबसे शानदार रोड कंस्ट्रक्शन मशीनें। ट्रांसमोबिल टीएम रोड कंस्ट्रक्शन या किसी भी प्रकार के कंस्ट्रक्शन वर्क्स में भारी भरकम ब्लॉक्स उठाना लेबर के लिए काफी मुश्किल भरा काम रहता है, लेकिन ये मशीन आने के बाद ये काम काफी आसान होने वाला है। वैक्यूम टेक्नोलॉजी पर काम करने वाली यह मशीन 150 किलो तक के ब्लॉक्स काफी आसानी से उठा सकती है। यानी जिस ब्लॉक को उठाने के लिए 4-5 लोगों की जरूरत पड़ती थी, उन ब्लॉक्स को इस मशीन से एक अकेला आदमी भी उठा सकता है। स्टेयर SKF 950 जर्मन कंपनी स्टेयर ने रोड्स पर मैन होल कट करने के लिए यह मशीन इजाद की है। इस मशीन की मदद से काफी साफ सुथरा मैन होल मात्र 3 से 5 मिनट में बनाया जा सकता है। शिप्स फुट रोलर देखने में विचित्र सा दिखने वाला यह रोलर बड़ी कंस्ट्रक्शन साइट्स में काफी ज्यादा काम में लिया जाता है। अब आप इसके अजीब से स्पाइक्स वाले रोलर देखकर सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा रोलर किस काम आ सकता है। दरअसल यह रोलर सॉइल कॉम्पैक्शन के लिए बनाया गया है। सीधे शब्दों में कहा जाए तो यह रोलर मिट्टी से एयर खत्म करने के लिए काम में लिया जाता है। पावर प्लांट PP सरफेस को लेवल करने के लिए बनाई गई यह मशीन लाजवाब है। इस मशीन की मदद से रोड पर मिट्टी या सीमेंट डालने से लेकर इसे लेवल करने तक के सभी काम एक साथ किए जा सकते हैं। स्टेयर SBV 80H2B यह मशीन रोलर का काम करने के लिए बनाई गई है। दिखने में काफी ज्यादा डिफरेंट दिखने वाली यह मशीन किसी आम रोलर से काफी ज्यादा पावरफुल भी है। यह मशीन रोड पर काफी खतरनाक वाइब्रेशन करते हुए काम करती है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।